नमस्कार दोस्तों, हेल्थ टिप्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मौसम में बदलाव के साथ ही कई प्रकार की बीमारियां व्यक्ति को अपना शिकार बनाती है। इनमें जुकाम और खांसी सबसे सामान्य हैं। साधारण सी लगने वाली ये बीमारी आपको बहुत परेशान कर सकती है। इसके उपचार के लिए आप घरेलू उपाय आजमा सकते हैं। ये आसानी से उपलब्ध होते हैं और इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं पड़ता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सभी कर ले, क्योंकि हम आपके लिए हर रोज हेल्थ से संबंधित ऐसे ही वीडियोज लेकर आते हैं। तो हमारे आने वाले हर वीडियोज का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करें और बाजू में घंटी का आइकॉन है, उसे भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सर्दी और जुकाम के लिए सबसे कारगर उपाय है हल्दी। सर्दी और खांसी से बचाव के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। ये बंद नाक और गले की खराश की समस्या को भी दूर करता है। जुकाम और खांसी होने पर 2 चम्मच हल्दी पाउडर को 1 गिलास दूध में मिलाकर सेवन करने से फायदा होता है। दूध में मिलाने से पहले दूध को गर्म कर लें। इससे बंद नाक और गले की खराश दूर होगी। सीने में होने वाली जलन से भी ये बचाता है। हत्ती नाक के इलाज के लिए हल्दी को जलाकर इसका धुआं लें। इससे नाक से पानी बहना तेज हो जाएगा व तत्काल आराम मिलेगा। तुलसी सामान्य सर्दी और खांसी के उपचार के लिए बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है। तुलसी ये ठंड के मौसम में काफी लाभदायक है। तुलसी में काफी उपचारी गुण समाये होते हैं जो जुकाम और फ्लू आदि से बचाव में कारगर हैं। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर रहता है। खांसी और जुकाम होने पर इसकी पत्तियां प्रत्येक 5 ग्राम पीसकर पानी में मिलाएं और काढ़ा तैयार कर लें। इसे पीने से आराम मिलता है। अदरक सर्दी और जुकाम में अदरक बहुत फायदेमंद होता है। अदरक को महाऔषधि भी कहा जाता है। इसमें विटामिन, प्रोटीन आदि मौजूद होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को कफ वाली खांसी हो तो उसे रात को सोते समय दूध में अदरक उबालकर पिलाएं। अदरक की चाय पीने से जुकाम में फायदा होता है। इसके अलावा अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर पीने से आराम मिलता है। कपूर सर्दी से बचाव के लिए कपूर का प्रयोग भी फायदेमंद है। कपूर की एक टिकरिया को रुमाल में लपेटकर बार बार सूंघने से आराम मिलता है और बंद नाक खुल जाती है। इसके अलावा ये कपूर सूंघने से ठंड भी दूर होती है। कपूर की टिकरिया का प्रयोग करके आप सर्दी और जुकाम से बचाव कर सकते हैं। नींबू गुनगुने पानी में नींबू को निचोड़कर पीने से सर्दी और खांसी में आराम मिलता है। 1 गिलास उबलते हुए पानी में 1 नींबू और शहद मिलाकर रात को सोते समय पीने से जुकाम में लाभ होता है। पका हुआ नींबू लेकर उसका रस निकाल लीजिए। इसमें शुगर डालकर इसे गाढ़ा बना लें। इसमें इलायची का पाउडर मिलाकर इसका सेवन करने से आराम मिलता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।